الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وأبي القاسم محمد وأوله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم فاقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم صلوات على محمد وعلى اله سلسلہ گفتگو اس منزل تک پہنچا ہے کہ انسان جو اس دنیا میں آیا تو بنانے والے نے مادے کی دنیا میں اپنی فطرت کے اصول داخل کر کے اسے دنیا میں چھوڑ دیا۔ اب جو انسان اس دنیا میں آگے بڑھا تو وہ الہی فطرت اور الہی قانون اس کی زندگی کے ساتھ ساتھ تھا۔ اگر دنیاوی سائے اس کے روح پر اپنا اثر نہ ڈالتے، دنیاوی غلط ماحول اگر اسے متاثر نہ کرتا، بھوک اور پیاس کی ضرورتوں سے انسان کے قدم اگر نہ ڈگمگا جاتے، خواہشات و جنسیات کی راہوں میں اگر انسان نہ پھسل جاتا، دنیا کی دل فریبیاں اگر اس کا دل موہ نہ لیتی، یہاں کے حسین نظارے اگر اس کی نزد کو گرفتار نہ کر لیتے، تو حقیقتاً انسان اس دنیا میں فرشتہ بن کے زندہ رہتا۔ جس طرح وہ دنیا جہاں فرشتہ ہے اور کوئی بہکانے والی چیزیں نہیں، وہاں ملک ملک ہے، تو یہ بشر بھی یہاں فرشتوں سے آگے ہوتا اگر یہاں پر انسانی ضرورتیں انسان کا دامن نہ تھام لیتی۔ یہ راستوں کی پھسلن ہے جس پر شعور پھسل گیا، یہ دل فریبیاں ہیں جہاں انسان پھنس گیا، یہ دلدلیں ہیں جہاں انسان داخل ہو گیا، تارے زندگی کانٹوں میں پھنس کے رہ گیا، انسان لذتوں میں کھو کے رہ گیا اور اس پیغام کو بھول گیا جس کو قدرت نے دنیا میں دے کے بھیجا تھا۔ لیکن یاد رکھیے، انسان کسی بھی منزل پر ہو اپنی اصلیت کو فراموش نہیں کرتا۔ کبھی کبھی وہ خاصیت نکلی آتی ہے، جس طرح برسات کے مہینے میں جب چاروں طرف گھٹا ٹوپ ہو تو کوئی تو آوارہ ایسا ہوا کا جھونکا ہوگا جو بادل کو ہٹا دیتا ہے، تو پھر سورج چمکنے لگتا ہے۔ اسی طرح گناہوں کے بادل انسان کے احساس پہ چھا جاتے ہیں، مگر نیکیوں کا کوئی پیغمبر ہوا بن کے جب گزر جاتا ہے تو گناہوں کے بادل چھڑ جاتے ہیں، نیکیوں کی روشنی سامنے آ جاتی ہے۔ تو اسی سے پتہ چلتا ہے کہ انسان ہزار مادی سہی، ہزار گناہوں کی دنیا میں ملوث سہی، ہزار اس کا دامن زندگی گناہوں کے کانٹوں سے الجھا ہوا سہی، ہزار یہ دنیا کی پھسلنوں میں پھسلتا ہوا سہی، مگر کبھی کبھی جب طبیعت عود پر آتی ہے، طبیعت شباب پہ آتی ہے، تو اپنی اصلیت کا پتہ بتا دیتا ہے کہ یہ یہاں والا نہ تھا، وہاں والا تھا جو یہاں آ کے پھنس کے رہ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ جانوروں سے مختلف ہے، یہ درختوں سے الگ ہے، یہ دنیا کے اور چیزوں سے بالکل مختلف ہے، یہ ان میں ضرور ہے
मगर ये यहाँ का नहीं मालूम होता। क्यों? कि फितरत अल्लाह लती फतर अन्नास अलैहा ला तब्दील अल खल्किल्ला, बच्चों की मोहब्बत में फंस गया है, ज़ौक़ नज़र हुस्न की वादियों में उलझ गया है, लज्जतों में बहता चला गया है, ज़रूरतों से गुमराह हो गया है, मगर जब भी तबीयत मूड पे आएगी ये हमें फिर पुकारेगा। यही इलाही फितरत है, यही अल्लाह का नेचर है जो कुदरत ने इसको दिया है। ये चेंज नहीं हो सकता, ये बदल नहीं सकता, लिहाजा जब भी ये नॉर्मल ज़िंदगी गुजारेगा ये हमारा बन के रहेगा। तो एक एक चीज़, एक एक आइटम पर बहस करने को जी चाह रहा है, मौजू इतना है कि बोलता चला जाऊँ मगर मजमून कहीं तमाम होने का नाम नहीं लेते। जितनी भी कोशिश हो सकती है, एक मरतबा बावाज़ बुलंद सलावात पढ़े मोहम्मद। तो अब जाहिर है कि किसी जवान, किसी बूढ़े से, किसी दुनियादार से अगर आप पूछिए कि इलाही नेचर क्या है, फितरत इंसानियाँ क्या है, वो सुन्नत इलाहिया क्या है जिस पर कुदरत ने इंसान को बनाकर भेजा है, तो शायद ये बता न सके। लेकिन छोटा सा बच्चा जिसने अभी सियासत नहीं सीखी, जिसने अभी दुनिया के गुनाहों से अपना दामन मुलव्विस नहीं किया, वो फितरत से बहुत नज़दीक है, कानून कुदरत से बहुत नज़दीक है। तो बहुत से नेकियों की बातें हमें बच्चों से मिल जाती हैं, इसलिए कि अभी इसने जुर्म करना नहीं सीखा, अभी झूठ बोलने का सलीका नहीं आया, इसे गुनाह के लिए अच्छे अच्छे अल्फाज बोलने का ढंग इसने नहीं सीखा। सीधी सादी बातें दुनिया के अंदर आके करता है। एक छोटी सी बात है जिस पर आप गौर करें, आपका छोटा सा बच्चा, दूध पीता बच्चा, उसे कुछ नहीं मालूम कि दुनिया में सियासत का रुख क्या है, कौन तख्त औरंगज़ेब पर है, कौन बरसर इख्तदार है, किसको कुर्सी मिल गई, कौन हार गया, इलेक्शन में किसका मुकद्दर चमका, कौन से इलेक्शन में ना आ सका, इसे कोई परवाह नहीं है। इसे तो सिर्फ एक छोटी सी दुनिया है, ममता से इसका लगाव है, भूख लगती है, रो पड़ता है। कुदरत ने कुछ वसीला ऐसा बनाया, इधर ये रोया उधर ममता तड़पी, गोद में लिया मालूम हुआ कि कायनात की सारी बहारें इसी पर निसावर हो गई। बाद को जन्नत मिलेगी वो और बात है, कुदरत ने जो इसको जन्नत दी है उससे बढ़कर कोई जन्नत नहीं, वहाँ भी कौसर और तस्नीम है, यहाँ भी नहरें बह रही हैं, इससे बढ़कर मुकद्दर का सिकंदर और कौन होगा। मगर बच्चा था, एक दिन इस बच्चे ने ये देखा कि मेरे माँ की गोद में कोई और बच्चा है। बस इधर बच्चे को देखा और इस पर कयामत से गुजर गई, इनकलाब आया, चीखने लगा, चिल्लाने लगा, जब तक माँ ने उस बच्चे को उतार कर इसे गोद में न ले लिया इसे चैन नहीं मिलता। आपने अंदाज़ा लगाया, छोटी सी बात है, बहुत मामूली सी, रात दिन घर में मुशाहदे के लिए रात दिन ये देखते होंगे, मगर ज़रा रुक कर ठहर कर रिसर्च कीजिए इस छोटे से बच्चे के दिमाग में हुआ क्या। आप एक जुमला कहते हैं, बच्चा जल गया हसद के बिना पर, रश के बिना पर, ये कुछ ऐसा फील करने लगा जैसे जिलसी फील कर रहा है बच्चा। हालांकि यहाँ पर जलने वाली बात नहीं है, हसद का बात नहीं है, न वो जिलसी की बात है, ये बात क्या हुई, ये है फितरत इंसानी जो कुदरत ने इसको दी है कि अपने से इंसान को मोहब्बत होती है, अपनी मिल्कियत है, कोई इस्तेहकाक है कि ये चीज़ मेरी है। तो जब भी इंसान की अपनी चीज़ पर किसी का कब्ज़ा होता है, इंसान स्ट्राइक ज़रूर करता है, मेरी मिल्कियत पर किसी का कब्ज़ा ना हो, मेरे माल पर कोई और आके ना बैठे, मेरी चीज़ है जिससे इंसान को मोहब्बत है, यही वो चीज़ है कि जिसने दुनिया को संवारा है। अगर ये लफ्ज़ मेरी माई न होता तो दुनिया कभी इतनी रंगीन न होती। ये घर मैंने क्यों संवारा है, मेरा है, ये गाड़ी मैंने अच्छी क्यों बनाई है, मेरी है, ये लिबास क्यों धोया है, मेरा लिबास है, मैंने औलाद को क्यों पढ़ाया है, मेरी औलाद है, मैंने बेटी को जहेज क्यों दिया है, मेरी बेटी है। आपने अंदाज़ा लगाया, जहाँ मेरी होती है इंसान अपनी पूरी शक्ति को, पूरे पावर को, पूरी ताकत को वक्फ कर देता है। अगर ये मेरी निकाल दीजिए तो बढ़ते हुए हाथ रुक जाते हैं, चलते हुए कदम थम जाते हैं, इंसान का पावर नील हो जाता है, इंसान की कुव्वत जवाब दे जाती है। वो हुकूमतें बेवकूफ़ हैं जो इंसान के इस लफ्ज़ मेरी से जलती हैं। जहाँ ये मेरी है वहाँ तरक्की है, जहाँ मेरा है वहाँ प्रोग्रेस है, जहाँ मेरा है वहाँ काम है। लेकिन अगर आपने मिसनाइजेशन कर दिया, उसको
ख़त्म कर दिया, नेशनलाइज कर दिया, तो आप यकीन मानिए कि कभी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता अगर इंसान की चीज़ छीन कर आपने उसको कौम के बना दिया। जैसे आजकल रविश चल रही है, आपका कारखाना था लाओ छीन लो, आज हमने इसको पूरे नेशन के लिए वक्फ कर दिया, तरक्की होगी? आप यकीन मानिए इसका रिजल्ट फेल क्यों होता है, इसलिए कि जब तक मेरा कारखाना था सबसे पहले मैं पहुंचता था, ताला मैं खोलता था, निगरानी मैं करता था, रखवाली मैं करता था, देखभाल मैं करता था, और जब बगैर कमाया हुआ ये धन जब कौम के हाथों आ गया उसको हमदर्दी क्या होगी, उसको दिलचस्पी क्या होगी? मैं तो अपने मुल्क में देखता हूँ, जब ये बस जितनी भी ट्रांसपोर्ट है जब ये पब्लिक की थी तो इसके अंदर अजीब व गरीब तरक्की थी। एक मतलब अब गवर्नमेंट ने ये कहा ये पूरे नेशन का माल है, नेशनलाइजेशन जब हो गया तो मालूम हुआ कि जितने भी वो डेवलप थे वो फटने लगे, कुर्सियाँ टूटने लगी, लाइट कहीं है, दरवाजे कहीं हैं, ड्राइवर कहीं है, ये कल अच्छी थी आज ख़राब क्यों हो गई? मालूम हुआ कल एक आदमी की थी आज सबकी हो गई, तो अब परवाह क्या होगा? आपने अंदाज़ा लगाया दुनिया की पूरी तरक्की सिर्फ इस बात के ऊपर है कि ये चीज मेरी है, जहां ये मेरी नहीं है वहां कोई दिलचस्पी नहीं है। आप इसे क्यों संवार रहे हैं? इसलिए कि हमारा इदारा है। लेकिन अगर ये मालूम हो जाए कि कोई बात नहीं, हाल हमने हायर किया है, दो घंटे बैठेंगे चले जाएंगे, तो लिहाजा कोई ज़रूरत नहीं है कि इसको सफ़ा रखें, कोई ज़रूरत नहीं है इसे पाक रखें, कोई ज़रूरत नहीं है इसकी सफाई करें। आपने अंदाज़ा लगाया ये है ह्यूमन नेचर, इंसानी फितरत, ये कहाँ से आई है? ये बात बात की होगी, पहले इसका रिज़ल्ट सुन ले। जब तक इंसान किसी को अपनी कहता चला जाता है ये मेरी है, उससे मोहब्बत भी है, उससे लगाव भी है, उसका सुधार भी है, उसका सिंगार भी है, उसका सजाव भी है, तो मालूम हुआ वही चीज तरक्की करती है जिसके अंदर मेरी लगी हुई है, मेरी अपनी है। ये इंसान को प्यार आता है उसको संवारने की कोशिश करता है और वो चीज डूब जाती है जहां ये मेरी ना हो। चाइना ने तरक्की की होगी, जिन्हें कहा तरक्की खुदा मालूम, मगर जितनी चीज़ें थी जब पूरी कौम की हो गई मालूम हुआ पूरा कल्चर डूब गया। आज एक चीन ने एक मर्तबा एक वाल क्रिएट की थी, हम किसी से ताल्लुक को किसी से रिश्ता रिलेशन संबंध ना रखेंगे, हम खुद जिएंगे। मालूम हुआ कि पूरी हिकमत फेल हो गई, अब अमेरिका की तरफ बढ़ रहे हैं, उनसे दोस्ती कर रहे हैं, दीवार तोड़नी पड़ी। क्यों? इसलिए कि कभी इंसान फितरत से जंग नहीं किया करता। रशिया ने भी ये कहा खेत सबके है, तो जाहिर है जब तक मेरा खेत था मुझे फिक्र थी कि ज्यादा गल्ला पैदा करूं, जब कहा किसी का खेत नहीं है तो फिर मुझे क्या परवाह है, जितनी मेहनत आप करेंगे उतनी मेहनत मैं करूंगा। नतीजा यह हुआ कि रशिया के तमाम कोशिशों के बावजूद भी अमेरिका से गल्ला मांगने के लिए मोहताज बना पड़ा। तमाम खेती बाड़ी खत्म क्यों हुई? इसलिए कि उसने मेरी की बुनियाद हटाकर यह कह दिया कि बस हम सब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ। नतीजा यह हुआ कि जब अननेचुरल किस्म की एजुकेशन या कोई भी मूवमेंट आगे बढ़ती है तो बुनियादें खोखली हो जाती हैं, चाहे प्रोपेगेंडा कितना ही हो, पब्लिसिटी कितनी हो, मगर ह्यूमन नेचर है, इंसानी फितरत है कि इंसान उस चीज को सुधारता है जब उसकी अपनी हो, मेरी। ये कहां से सीखा? ये माँ की गोद से उसने सबक सीखा, ये गोद मेरी है, ये आगोश मेरी है, ये माँ मेरी है, ये घर मेरा है, तो वो किसी और का कब्जा गवारा नहीं करता। सवाल ये पैदा होता है कि यह दिमाग आया कहां से इसके पास? तो अब पता चला कि कुदरत ने दे के भेजा था कि मुझको भी अपनी मखलूक से मोहब्बत है, तुझको भी अपनी मखलूक से मोहब्बत होनी चाहिए। फितरत वहां से आई, तो अब चाहे मखलूक अच्छी हो या बुरी हो वो है उसकी, चाहे वो कितने ही गुनहगार क्यों ना सही, चाहे खुदा के अजाब के लायक सही, मगर कुदरत को फिर भी उस पर प्यार आता है कि मेरा तो है। यही वजह है कि अगर उसको प्यार ना आता तो कभी बंदों का रिस्क मुहैया ना करता, उसे अगर प्यार ना होता तो रोटी देने के बाद कभी इसकी रूह की हिदायत के लिए अपने महबूब नबी ना भेजता। ये कौम पत्थर मारती रही मगर कुदरत को फिर भी गवारा था, शायद अब संभल जाए, शायद अब समझ में आ जाए, शायद अब मान जाए। क्यों? इसलिए कि मेरी मखलूक है, किसी और की होती तो नाराज होकर ख़त्म कर देता, मगर चूंकि खुदा की थी लिहाजा नबी तो झुंझला के कहता था पालने वाले भेज दे अजाब को, लेकिन चूंकि महबूब कह रहा है तो आवाज़ आती थी हाँ हाँ भेजेंगे, ज़रा सब्र करो, लो ये तुख्म लगाओ, ज़रा खजूर का दरख्त उगाओ, जब ये बड़ा हो जाएगा तब हम अजाब भेजेंगे। इस तरह नूह के दिल को
फैलाती रही कुदरत। क्यों? इसलिए कि मखलूक मेरी है, बंदे मेरे हैं, मगर ये नबी भी मेरा है। इनके जुल्म से तंग आ गया है। मेरी पॉलिसी ये है, आज न सही तो कल सही, कल न सही तो परसों सही, ये न सही तो इनकी औलाद सही, ये जनरेशन न सही तो अगली जनरेशन रही, कोई ना कोई नस्ल तो आके मेरी मंजिल पर आएगी। तो नू 900 बरस तक कहते रहे पालने वाले ये कौम नहीं समझेगी, और कुदरत टालती रही, हाँ नू अगले साल और जरा दरख लगाओ और परवान चढ़ने दो। ये क्या बात थी? ये अजाब में इतना दिले क्यों, ये देर क्यों? इसलिए कि कुदरत की पहली पॉलिसी है, मखलूक तो मेरी है, बंदे तो मेरे हैं, हाँ खताकार हैं, शायद समझ में आ जाए। इनको मौका कुदरत देती रही। हर हर नबी के ज़माने में यही होता रहा, मखलूक खुदा वालों को सताती रही, नबियों को कत्ल करती रही, मासूमों को ज़बह करती रही। मासूम घबरा के कहते थे, पालने वाले थक गए, समझाते समझाते इनकी समझ में नहीं आएगा। और कुदरत इंतज़ार करती रही, वक्त बीत जाने दो, शायद लाखों में कोई एक समझ जाए तो मेरा मंशा पूरा हो जाएगा, मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। हर दौर में आप यही देखेंगे, मूसा के ज़माने में अजाब आया मगर बात को आया, जबकि कुदरत ने वक्त में ढील दे दी। और एक वो भी वक्त आया कि जनाब यूनुस घबरा के तंग आके परेशान होकर बद्दुआएं कर रहे हैं, पालने वाले सता चुका, ये पूरा मजमा मुझे सता चुका, इसकी समझ में कुछ नहीं आएगा, अजाब नाजिल कर दे। जब 10 मरतबा रिक्वेस्ट की यूनुस ने, तो एक मरतबा कहा, यूनुस और ट्राई करो, शायद इनकी अब समझ में आ जाए, शायद अब इनकी अक्ल में आ जाए। और जब यूनुस थक गए और कहा, पालने वाले इनकी समझ में नहीं आएगा, ये मेरा मजाक उड़ाते हैं, तो एक दिन कुदरत ने कहा, अच्छा यूनुस जाओ हम इनके ऊपर अजाब नाजिल करेंगे, ऐलान कर दो कि कल तुम्हारे ऊपर अजाब इलाही नाजिल होगा। यूनुस ने सोचा कि चलो ये चैप्टर क्लोज हुआ, बद्दुआ दी और एक मरतबा कौम को ऐलान कर दिया, देखो अब तक तो मैं समझाता चला आया था, तुम्हारी समझ में नहीं आया, मगर खुदा ने मुझसे वादा किया है कि कल तुम्हारे ऊपर अजाब नाजिल होगा। जब ये कहा तो एक मरतबा पूरी कौम हंसने लगी, यूनुस 10 बार कह चुके हो, 10 मरतबा कह चुके हो अजाब आएगा, आज तक तो अजाब आया नहीं। ज़रा बेबसी मुलाजा फरमाएं, क्या दिल पर गुजरी होगी जनाब यूनुस के, खुदा का पैगंबर ये कह रहा है तुम पे अजाब नाजिल आएगा, और ये कौम मजाक उड़ा के कहती है तुम तो 10 मरतबा वादा कर चुके हो अजाब नहीं आया। यूनुस चले गए, रात तमाम हुई, अभी सुबह नमदार न होने पाई थी, अभी सूरज न निकला था कि एक मरतबा आसमान से गड़गड़ाहट की आवाज़ आनी शुरू हुई, आग के शोले बुलंद हुए। वो कौम जो अभी तक इस्मतों का मजाक उड़ा रही थी, जो नबियों का मजाक उड़ा रही थी, जब अपनी आँख से अजाब देखा तब यकीन आया कि मासूम सही कह रहा था। जब आग के शोले नजदीक आए तो अब परेशान हुए कि जाए तो कहां जाए, तो अब जाहिर है कि अब न नेताओं के पास गुंजाइश है न लीडरों के पास, पूरी कौम थक कर अब यूनुस को तलाश करने लगी कि जनाब यूनुस है कहां। मालूम हुआ कि वो तो रात ही चले गए थे, इसलिए कि बस्ती पर अजाब नाजिल होने वाला था। फिर जुस्तुजू हुई, अरे कोई यूनुस के नक्शे कदम पर चलने वाला भी है, कोई उनके दीन पर चलने वाला जो हमें इस मुसीबत से निजात दिला दे। आपने हम देखा जब कौम पर मुसीबत आती है तो नबी वाले को तलाश करते हैं। मालूम यह हुआ कि मस्जिद में इबादत खाने में यूनुस का एक शागिर्द बैठा हुआ है, इबादत गुजार बंदा, ये उसके पास पहुंचे, वो अल्लाहु अल्लाहु तस्बीह वाला बंदा था, कहा कि यूनुस चले गए, अजाब इलाही नाजिल हो रहा है, शोले नज़दीक आ रहे हैं, पूरी बस्ती जल के खाक हो जाएगी, ये धुआं, ये घड़घड़ाहट, ये आवाज़, ये खौफनाक किस्म की आवाज़ें हमारा दिल दहला देती हैं, बताओ क्या करें। मगर वो इबादत गुजार बंदा था बेचारा, उसने एक मरतबा कहा, जाओ खुदा तुम पे लानत करे, अब आए हो मेरे पास, हमेशा तुमने नबी को सताया है, अब मेरे पास क्या रखा है, मैं अपनी इबादत में मशगूल हूँ, जाओ चले जाओ। पता चला कि इबादत के दरवाजे से सुकून नहीं मिलता, अब परेशान हुए। किसी ने कहा कि जनाब यूनुस का एक पढ़ा लिखा शागिर्द था, बहुत ही पढ़ा लिखा, उस इल्म वाले के पास चलो, इबादत से हटे थे तो आलिम की जुस्तजू हुई, देखा कि जनाब यूनुस का एक आलिम दोस्त चला आ रहा है, कहा तुम कहाँ थे, हम तुम्हारी जुस्तजू में थे, देखो ये पूरी सिविलाइजेशन और कल्चर ख़त्म हो जाएगा, बस्ती तबाह हो जाएगी, अजाब इलाही नाजिल होने वाला है, खुदा के वास्ते किसी सूरत से इसको रोक दो। कहा घबराने की ज़रूरत नहीं है, अजाब रोके देता हूँ, अंदाज़ा लगाइए, अजाब रोके देता हूँ। कहा कैसे रोकोगे,
कहा पूरी बस्ती को मेरे पास लेके आओ, जितने भी मर्द हैं उनको इकट्ठा करो, औरतों को भी बुला लो। सारी मखलूक एक जगह इकट्ठी हो गई। एक मरतबा वो सालिम ने कहा, एक तरकीब बताता हूँ, माओं से कहो अपने अपने बच्चों को जुदा कर दें, बच्चों को दूध ना पिलाएं, बच्चे जब भूख से तड़पेंगे तो इन्हें रोने दो। माओं से कहो कि तरस ना खाना, रहम ना खाना, मखलूक खुदा को भूख से तड़पने दो। भूख से बच्चे तड़पने लगे, गर्मी थी, लुए थी, छोटे छोटे बच्चों को माओं ने जमीन पर लिटा दिया, बच्चे भूख से तड़प रहे हैं। कहा रो, चिल्लाओ, चीखो, खुदा से मफरत मांगो। कुदरत की आजाब को दो ही चीजें रोक सकती है, मासूम की पुकार और गुनहगार के आंसू। रोते चले जाओ। बस एक मरतबा मखलूक जो रोई, एक मरतबा आग के भड़कते हुए शोले रुक गए। बस यही फर्क है इबादत में और इल्म में। इबादत अंधी रफ्तार है, इल्म सोचता है कि कैलकुलेशन क्या होगा। इसलिए रसूल ने उम्मत अपने दीन की बागडोर इबादत के हाथों में नहीं दी थी, इल्म के हाथों में दी थी। अना मदीनतुल इल्म व अलीउल बाबुहा, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आले मुहम्मद। तुम मैं दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, इन्नी तारिकुम फीकुम सकलैन किताब अल्लाह इतरती वहले बहती इन तमस्सकतुम बिही मा लम तज़िल्लु बादी। तुम मैं दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक कानून छोड़ रहा हूं, एक कानून पे चलाने वाले छोड़ रहा हूं। जब तक के मिक्सअप रहोगे इनसे कभी भी गुमराह नहीं हो सकते। कभी अजाब आया तो रोकेगा कौन अजाब को? तो जिस वक्त ये माए और बच्चे तड़पे और रोए, अजाब इलाही रुक गया। अंदाजा लगाया, बहते आंसू वो हैं जो आग के शोलों को ठंडा कर देते हैं। आग के बहते हुए वो सैलाब हैं जो अजाब इलाही को रोक देते हैं। अजाब इलाही रुक गया। अगला दिन आया, जनाब यूनुस तमाशा देखने के लिए आए कि देखें उजड़ी हुई बज्म का क्या हाल है। अब जो पहाड़ पे चढ़ के देखा तो वही रौनक, वही टाउन, वही शहर, वही जिंदगी, वही बाजार, वही जिंदगी के तकाजे। अब ये बेचारे देख रहे हैं, पालने वाले तूने मुझसे वादा किया था, तेरा मुझसे प्रॉमिस था कि मैं तबाह कर दूंगा, मैंने ऐलान कर दिया, इन्होंने मेरा मजाक भी उड़ा दिया। और मैं यकीन के साथ कह के चला था कि मैं अजाब नाजिल होकर रहेगा, खुदा ने मुझसे वादा किया है। अब क्या मुंह लेके जाऊं? आवाज आ रही है, जाओ यूनुस, उतरो तो सही, जरा जाके मुलाकात तो करो। कहा पालने वाले, अब क्या मुंह लेके जाऊं उनके सामने, ये मेरा मजाक उड़ाएंगे। और एक मर्तबा यूनुस झुंझला के वहां से भागे। भागने के बाद दरिया में बैठे, कश्ती में बैठे, कश्ती चली। एक मर्तबा कश्ती जब समंदर में आई है तो तूफान आया, स्टॉर्म में कश्ती फंस गई। कश्ती चलाने वाला हर चंद ये कोशिश कर रहा है कि किसी सूरत से कश्ती निकल जाए, मगर कश्ती तूफान में ऐसी फंसी है कि नहीं निकलती। मजबूर हो के कहता है, मालूम होता है मेरी कश्ती में कोई गुलाम है जो आका से नाराज हो के भाग आया है, लिहाजा जब तक कि वो गुलाम न उतरेगा मेरी कश्ती निजात के साहिल पर नहीं पहुंचेगी। एक मर्तबा जनाब यूनुस ने कहा, मुझसे ज़्यादा गुनहगार कौन सा गुलाम होगा जो अपने आका से लड़के आया है। ये कह के जनाब यूनुस उसी समंदर में कूद पड़े। कूदे और एक मर्तबा मछली ने जनाब यूनुस जैसे मासूम नबी को निगल लिया, और ये शिका में माही में मछली के पेट में गए तो एक ही जुमला कह रहे थे, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज जालिमीन। तो तू एक ही है, वहदहु ला शरीक है, और हकीकतन मैंने अपने नफ्स के ऊपर जुल्म किया है। कुरान मजीद की तफसीर कह रही है, 40 बरस तक जनाब यूनुस यही कहते रहे, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज जालिमीन। तू एक है और मैं हकीकतन गुनहगार हूं जिसने अपने नफ्स पर जुल्म किया है। जब 40 बरस तक ये तोबा करते रहे, कुदरत को रहम आया, मछली को हुक्म हुआ इन्हें बाहर लाके डाल दे। मछली साहिल समंदर पर आई और जनाब यूनुस को बाहर लाके डाल दिया। इतने लागर, इतने कमजोर थे कि मुफस्सरीन कहते हैं कि अगर मक्खी भी बैठ जाए तो जख्म पड़ जाए। कुदरत ने इंतज़ाम ये किया कि एक कद्दू का दरख्त उगा दिया जिसके चौड़े चौड़े पत्ते थे, उसी के साए में जनाब यूनुस ने अपनी ज़िंदगी गुजारी। कद्दू के पत्ते की तासीर ये होती है कि मक्खी किसके नज़दीक नहीं आती। जब कुछ जिस्म में तवानाई आई, ताकत आई, चलने फिरने के काबिल हुए तो ज़रा उठ के कुछ खाने पीने के चक्कर में गए, आ जाइए ना,
सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। बाबा जब अलम सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अर्ज़ कर रहा था कि मछली ने जनाब यूनुस को दरिया के बाहर डाल दिया। इस कदर कमज़ोर, इस कदर लागर, इस कदर ज़ईफ़, इस कदर नहीफ़, इस कदर कमज़ोर थे कि हाथ से मक्खी भी नहीं उड़ा सकते। तो कुदरत ने इंतज़ाम किया कि कद्दू का एक दरख्त लगा दिया, जिसके चौड़े चौड़े पत्तों के ज़ेर साया नबूवत अपनी ज़िंदगी को गुजारती रही। कुछ तवानाई आई, कुछ ताकत आई, कुछ जिस्म के अंदर हरारत से महसूस हुई, कुछ दिन गुजरे, चलने फिरने के काबिल हुए। तो अब जो रिस्क की जस्तजू में चले, तो कुछ दिन गुजर गए, अब जो आए तो देखा, बस तवज्जो की दाल भाई, यहाँ से एक मंजिल है। अब जो आए तो वो कद्दू का दरख्त खुश्क हो गया था, सूख गया था। तो इनको बड़ा अफसोस हुआ, पालने वाले, ये दरख्त था जिसके ज़ेर साया मैंने कुछ दिन गुजारे थे, बड़ा बुरा हुआ कि ये सूख गया। आवाज़ आई, ए यूनुस, कद्दू के दरख्त के सूखने का तुम्हें अफसोस है तो क्या पूरी आबादी को तबाह करने का मुझे अफसोस न होता? अंदाज़ा लगाओ कि ज़रा सा दरख्त था जो तुम्हारा पैदा किया हुआ नहीं था, पैदा मैंने किया था, मगर तुम्हें उससे मोहब्बत पैदा हो गई थी, तो तुम्हें तकलीफ़ हुई कि ये दरख्त क्यों सूख गया। तो जब दरख्त के सूखने का तुम्हें अफसोस होता है तो आबादियों के मिटने का मुझे अफसोस होता है, इसलिए कि मेरी मखलूक है। तो मैं यही चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा ये ज़िंदा रहे, फ़ायदा उठाए। हाँ, गुनाह से तकलीफ़ ज़रूर होती है, इनकी हदायत का सामान करता हूँ, मगर इस तवक्को के शायद कोई मर्द मोमिन हो कि जो बाज आ जाए। ये तो हम गुनहगार मखलूक हैं, जो हमसे भी बड़ा हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट था गुनाहों का, जब वो बारगाह मशीयत से टकराया है और एक मरतबा कहा है, पालने वाले ठीक है, मैं इबलीस बन गया, मैं शैतान बन गया, मगर मुझे मोहलत दे दे। तो वो शैतान के जो बारगाह अज़ली व अबदी में गुस्ताखी का मुर्तकिब हुआ था, वो जो रांदा दरगाह इलाही था, वो शैतान के जिसने खुदा के महबूब के सामने तौहीन की थी, जब कुदरत से मांगा, पालने वाले मुझे एक चीज चाहिए, कम से कम सजदों का कुछ तो बदला दे दे। तो कुदरत ने कहा, बता क्या चाहता है? एक मर्तबा इबलीस ने कहा, पालने वाले, कयामत तक की जिंदगी चाहता हूं। कहा, कयामत तक तो नहीं, वक्त मालूम के लिए हम तो जिंदगी दी, और जब जिंदगी ले ली तो एक मर्तबा कहता है, करीम, तेरे जलाल अजमत की कसम, मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा, तेरे बंदों को बहकाऊंगा, दाई तरफ से, बाई तरफ से, आगे से, पीछे से, चारों तरफ से बहकाऊंगा। कुदरत ने कहा, शैतान, तूने चार सिमतों का नाम लिया है कि आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से, दो सिमतें छूट गईं, एक नीचे की, एक ऊपर की। बस ये गुनहगार बंदा जब सर झुका देगा तब माफ़ कर दूंगा, हाथ उठा लेगा तब बख्श दूंगा। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि कुदरत ने कम से कम ये दो दरवाजे तो खुले रखे हैं। आज आपकी गवर्नमेंट, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ये कोशिश करती है, जिस हाल में आप हो, सबसे पहले उसकी इंक्वायरी होती है, दाखिल कहाँ से होगी पब्लिक, कहाँ, ये दरवाजे से, वो दरवाजे की चेकिंग होती है, फिर सबसे पहले सवाल ये होता है, खुदा ना खास्ता अगर आग लग जाए तो आखिर ये पब्लिक भागेगी कहाँ से? तो ये दरवाजे पहले से फिट कर दिए हैं कि ये इस किस्म के हादसात के लिए ये दरवाजे ज़रूरी हैं। तो आपने अंदाज़ा लगाया
फरमाया जब चारों तरफ से आग लगी हुई हो, अगर दो दरवाजे बाकी हों तो वो कौन सा अकलमंद है जो ये दो दरवाजे इस्तेमाल ना करेगा। आपको मालूम है जब चारों तरफ से शैतानत की आग लगी हुई है, जबकि शर और शरारत करे इंसानियत झुलस रही है, जब गुनाह के झोंके चारों तरफ से आ रहे हैं, जब खताकाओं के आग के शोले भड़क कर कसरे इंसानियत को जला रहे हैं, तो जो भी दरवाजे खुले हुए हैं उनसे अगर पना न ली जाए तो किस कदर हिमाकत है, किस कदर बेवकूफ़ी है। कुदरत ने दो ही रास्ते बताए थे। देखो चारों तरफ शैतानत की दीवारें हैं, दो ही रास्ते हैं। मेरे बंदे, मेरी मोहब्बत की लाज रख ले कि मैंने तेरे लिए कितनी कोशिशें की कि तू गुनाह के मनहूस हाथों से बच सके। जो सर झुका देगा उसे बख्श दूंगा, जो हाथ उठा लेगा उसे माफ़ कर दूंगा। अब जो ऐसे में सर झुकाने की वक्त न मिले जिसे, और जो ऐसी हालत में हाथ उठाने का जिसे मोहलत न मिले, उससे बढ़कर बिजी आदमी कौन होगा। मशगूल हैं बेचारे, टाइम नहीं मिलता। तो आप अंदाजा लगाए, ये थी कुदरत की पॉलिसी कि ये मखलूक मेरी है, मेरे बंदे, बेपना मोहब्बत, बेपना राहत। हद ये हो गई कि फिरौन भी अगर दस बद्दुआ पहुंचा है, कहत पड़ा था मिस्र में, भूखे मर रही थी दुनिया, मिस्र वाले आए, ए हमारे खुदा, ए फिरौन, हम भूखे मर रहे हैं, कुछ तो इंतज़ाम कर। फिरौन ने आग बंद करके कहा, जाओ कल बारिश होगी, बरखा बरसेगी, कल बारिश होगी। पूरी दुनिया खुश हो गई कि खुदा ने डायरेक्ट हमसे वादा कर लिया कि कल बारिश होगी। दिन गुजरा, मूसा को भी खबर हुई, इधर मूसा ने मुनाजात की, पालने वाले कल बारिश ना हो पूरी खुदाई फिरौन की डूब जाएगी। और इधर रात आई तो फिरौन ने भी लिबास उतारा, फकीरों जैसा लिबास पहना, पहाड़ पर पहुंचा, सर जमीन पर रख दिया, पालने वाले तू जानता है कि असली खुदा कौन है, नकली खुदा कौन है। ये तेरी खुदाई है जो भूखी मर रही है, ये तेरे बंदे हैं जो मफलूकुल हाल हैं, मेरे खताओं पे न जा, अपने बंदों को देख कल बारिश बरसा दे। और इधर मूसा कह रहे थे, पालने वाले गोल्डन चांस यही है, कल आग बरसे ताकि पूरी फिरौन की खुदाई ख़त्म हो जाए और तेरा दीन बाकी रहे। तो एक मरतबा कुदरत ने फिरौन से कहा था, मूसा से कहा था, मूसा अगर ये फिरौन मुझे नहीं पहचानता तो क्या मैं भी नहीं पहचानता कि ये मेरी मखलूक है? अगर ये मुझे भूल गया है तो क्या मैं भी इसे भूल जाऊं? ये है खुदा की पॉलिसी कि जो अपना होता है उससे मोहब्बत है। बंदा चाहे खताकार सही मगर खता के ऊपर फौरी सजा नहीं देता। मैं निगाहों से जुर्म करता हूं, वो निगाहों को फोड़ नहीं देता। मैं जबान से झूठ बोलता हूं, वो जबान को काट नहीं लेता। मेरी ज़िंदगी गुनाहों में मुलविस है मगर वो फौरी सज़ा नहीं देता। अल्लाह की कसम, किसी सर्वेंट को आप मुलाजिम रखें, उसे बुलाएं, अगर हुक्म अदूली करता है तो एक हफ्ते की भी आप तनख्वाह देने के लिए तैयार नहीं। उसका करम बेहिसाब है कि मैं जुर्म पे जुर्म करता जाता हूँ, वो इनायतों पे इनायतें करता जाता है। ये वो हकीकतें हैं कि जिसको मौलाए कायनात ने कहा, इंसान चौंक कि जब अल्लाह की नेमतें आ रही हो और तू जुर्म कर रहा हो तो समझ ले कि तू फंसता चला जा रहा है। इसलिए कि उसकी नेमतों की बारिश और तेरे गुनाह, ये खुद इस बात का सबूत है कि तेरे ऊपर अजाब का अंबार लगता चला जा रहा है। लिहाजा गुनाह के बाद भी अगर नेमत आए तो बचना, इसलिए कि कहीं ऐसा ना हो कि अजाब इलाही शुरू हो जाए। तो लिहाजा ये तालीबात इलाही हमें मरसे में मिली कि अपनी चीज से इंसान को मोहब्बत लगाओ होना चाहिए हमारी। तो जब खुदा की ये पॉलिसी कि बंदे हमारे, मखलूक मेरी, तो अब उसकी पॉलिसी भी जो लेके आएगा उसकी भी यही पॉलिसी होगी कि ये बंदे मेरे, ये मखलूक मेरी। तो ये इंसान के जहन में कुदरत ने ये सिफत रखी कि वो अपने से मोहब्बत के लिए आगे बढ़ता है। तो ये तो मेरा जहन है, लेकिन जो इसमत का मिजाज होगा वो कुदरत का चूंकि नुमाइंदा है,
लिहाजा उसके दिल में वही गुंजाइश होगी, मैं खताकार इंसान हूँ, मैं अपने ही से मोहब्बत करता हूँ कि बस ये मेरा बेटा है, तो गैर के बेटे से मोहब्बत क्यों करूँ, ये मेरा भाई है तो गैर भाई का ख्याल क्यों करूँ, ये मेरा वतन है तो गैर वतन से मोहब्बत क्यों करूँ, ये मेरा मकान है तो गैर के मकान से मोहब्बत क्यों करूँ, ये मेरे ज़र्फ़ की कोताही है लेकिन जो उसके नुमाइंदे हैं उसकी निगाहों में औलाद और ग़ुलाम में कोई फ़र्क नहीं है, उसकी निगाहों के सामने दोस्त और दुश्मन में कोई तमीज़ नहीं है, वो उठा हुआ हाथ देखते हैं ये नहीं देखते कि हाथ किसका है, इसलिए कि मैं ये देखता हूँ कि मेरा कौन है, इसलिए कि ये मेरा बेटा, ये मेरा बेटा नहीं है, ये मेरी पॉलिसी है, लेकिन खुदा की पॉलिसी ये कि ये सब मेरी मखलूक है, कोई और खुदा है नहीं जिसकी मखलूक होती, भाई मेरा बेटा तो दूसरे का भी बेटा है, तो अपने बेटे से मोहब्बत होगी, गैर के बेटे से प्यार नहीं होगा, इसलिए कि एक मेरा बेटा, एक आपका बेटा, एक उनका बेटा, तो एक से मोहब्बत और दूसरे से मोहब्बत नहीं, तो ये बताओ किस मखलूक के अलावा कोई और ना मखलूक है ना कोई खुदा है, तो लिहाजा यहां तो मोहब्बत ही मोहब्बत है जो भी है, बस अब फर्क है कि कोई मोहब्बत की लाज रखता है, कोई मोहब्बत को ठुकरा देता है, तो जब वो सबसे मोहब्बत कर रहा है तो हर बंदे का फर्ज है कि मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दे, हल जजाउ लहसान इल्ला लहसान, जब वह गुनाह के बाद भी इनायतों से बाज नहीं आता तो सजदे से भी मैं बाज आ जाऊं, क्या इजहार तशक्कुर के लिए भी मेरे पास वक्त ना हो, तो जब यह खुदा की पॉलिसी है तो जो खुदा का नुमाइंदा बन के आएगा, उसका नुमाइंदा बन के आएगा, उसकी भी यही सिफत होगी, फिर वो तमीज़ नहीं रखता कि दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है, वो सिर्फ ये देखता है कि जब खुदा ने करम सब पे आम है तो फिर इसमत का करम भी सब पे आम है, फिर ये तमीज़ नहीं होती कि दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है, हमने इसमत को इसी आईने में पहचाना है, मासूम में और गैर मासूम में यही फ़र्क है, गैर मासूम अपने अपने का पार्ट ले लेता है, मासूम की निगाहों में इलाही दस्तूर है, इलाही कॉन्स्टिट्यूशन है, खुदा का अहकाम है, खुदा का दीन है, मैंने अर्ज़ किया वो उठा हुआ हाथ देखता है ये नहीं देखता कि हाथ अपने का है या हाथ पराए का है, जंगे सफीन है, कारजार गर्म है, तलवारें चल रही हैं, दोस्त दुश्मन की तमीज़ नहीं है, इंसानी खून ज़मीन पे पेवस्त हो रहा है, एक मर्तबा एक सिपाही मौलाए कायनात के मद्द मुकाबिल आया, अली की बिफरी हुई ज़ुल्फ़िकार ख़ज़ा का पैगाम लेके सर पर पहुँची, बड़ा होशियार सिपाही था, कहा अली ज़रा तलवार को रोक लो, मुझे एक सवाल करना है, अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह, वो तलवार जिसको दुनिया की कोई ढाल ना रोक सके दुश्मन के सवाल ने रोक दिया, ए अली जरा रोक लेना, तो तलवार रुक गई, कहा क्यों रुकवाई तलवार को, कहा मुझे तलवार दे दो, मसाइल बन के आया हूं, मौला ने एक मर्तबा तलवार को देखा, दुश्मन के हवाले किया, दुश्मन ने तलवार लेके कहा अली क्या नादानी की कि कोई सिपाही भी मैदान जंग में अपने हथियार दुश्मन को देता है, अली ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, मैदान जंग में हम मारा जाना पसंद करते हैं मगर यह पसंद नहीं करते कि दुश्मन खाली हाथ चला जाए, दुश्मन खाली हाथ चला जाए ये पसंद नहीं करते, और तू समझता है अली तलवार के बलबूते पे लड़ता है, हम किरदार के बलबूते पे लड़ते हैं, सलावत पढ़े मोहम्मद अहले बैत का तसलसल वहां से मिला हुआ कि जब उसकी निगाहों में दोस्त और दुश्मन की तमीज़ नहीं होती देते वक्त, वो रहमान है रहमान, बाज़ औक़ात हमारे नौजवान उलझ जाते हैं कि मियाँ हम मुसलमान नमाजें भी पढ़ते हैं और फिर मुसीबत रोज़े भी रखते हैं और तब आफत, दूसरे जो हैं याश हैं, बदकार हैं, बदनवान हैं, गासिब हैं, चोर हैं, लच्छे हैं, लफंगे हैं और ऐश कर रहे हैं और मुसलमान होकर हम पशेमान हो रहे हैं, उनको बेचारे नहीं जानते कि रात दिन कुरान मजीद हमें यही बताता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रहमान है वो रहीम है, उसकी हर आयत उसका हर सूरा इसी से शुरू होता है, पहले रहमान बाद को रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जहाँ भी देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम, पहले रहमान बाद को रहीम, ये मीनिंग क्या है रहमान की और रहीम की, बस जिस दिन इसका फ़र्क समझ लिया कि रहमान में और रहीम में फ़र्क क्या है,
काफिरों के ऐश को देख कर शिकवा करना भूल जाओ। अल्लामा इकबाल ने यही तो शिकवा किया है। और मुसलमान को फ़कत वादा हूर, ये जो काफिर हैं ये कसूर भी करें, हूर कसूर यानी ये गुनहगार भी हैं और इनके पास इशरत कदे भी हैं, हुसन भी है, मकान भी है, बिल्डिंगें भी हैं, सारी चीज़ें हैं, कारखाने हैं, पावर है, और हम मुसलमान जो है बेचारे फ़कत वादा हूर, इनको कल के वादे पर टलका दिया और काफिरों को यहाँ मज़ा उड़ाने के लिए दे दिया। तो अल्लामा इकबाल ने इस तसव्वुर को असल में पेशे नज़र नहीं रखा होगा, या रखा होगा तो शायराना अंदाज में कह दिया। कुरान मजीद ने उसी हकीकत का इकरार किया था कि मैं पहले रहमान हूँ बात को रहीम हूँ। ये रहमान क्या? अर रहमान फिद दुनिया, दुनिया में रहमान, व रहीम फिल आखरा, आखरत में रहीम। तो ये रहमान में और रहीम में फ़र्क क्या हुआ? कहा रहमान सब पर रहमान तरीके से, जो भी इस दुनिया में अमल करेगा उसका अच्छा रिजल्ट मैं दूंगा, चाहे मोमिन हो या काफिर हो। जो भी मेहनत करेगा रिजल्ट अच्छा पाएगा, चाहे शराबी हो या बदकार हो। जो भी दुनिया में तगो दौ करेगा उसको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, चाहे मेरा हो या अपना हो। जो भी पढ़ेगा वो एग्जामिनेशन में पास होगा, चाहे शराबी का बेटा हो या मुस्तहिद का बेटा हो। जो मशक्क़त करेगा उसको मैं ज़िंदगी का सलीका दूंगा, चाहे मेरा होगा या अपना होगा। मेरी पॉलिसी ये नहीं है कि ये देखूँ कि मोमिन कौन है और मुशरिक कौन है। लैसा लिली इंसान इल्ला मा सा, इंसान को उतना ही इस दुनिया में दूंगा जितना उसने मेहनत और मशक्कत की है। मेरा सूरज निकलेगा तो सूरज का टेम्परेचर मोमिन के खेत पर भी पड़ेगा, काफिर के घर पर भी पड़ेगा। जब अबरे करम बरसेगा तो मोमिन का खेत भी सैराब होगा, मुशरिक का खेत भी सैराब होगा। जब रिस्क दूंगा तो मूसा भी खाएंगे, फिरौन भी खाएगा। जब मेरे नेमत की बारिश होगी तो यजीद को भी रोटी दूंगा, इमाम को भी रोटी दूंगा। मेरी निगाहों में यहां कोई फर्क नहीं है, यहां पर दरिया सबके लिए, रिस्क सबके लिए, फल सबके लिए, औलाद सबके लिए, घर सबके लिए, दुनियावी नेमतें सबके लिए। तो मैंने कहा पालने वाले ये परमानेंट पॉलिसी है तेरी, आखिरत में भी क्या सबको इसी तरह देगा? आवाज आई नहीं, अर रहमान फिद दुनिया व रहीम फिल आखरा, मैं दुनिया में रहमान हूं, यहां सबको दूंगा, जिंदगी का परमिट देख कर सबको दूंगा और आखिरत में सिर्फ करेक्टर देख के दूंगा। दुनिया का पानी सबके लिए, जन्नत की नहर ईमान का परमिट देखकर, यहां के फ्रूट सबके लिए, जन्नत के फल मोमिन के लिए, यहां की हूरे सबके लिए, वहां की हूरे सिलेक्शन के साथ। यह है रहमान और रहीम का बुनियादी फर्क। यानी दुनिया के अंदर जो भी जो अमल करेगा, तो अगर आप दौड़ रहे हैं तो आप निकल जाइए, अगर मोमिन हो के सोते रहोगे तो कभी पास रहोगे, मोमिन हो के हाथ पर हाथ धरे बैठे रहोगे तो कभी दाना नहीं दूंगा। इसलिए कि मैं तो नबी जादे को पानी नहीं देता जब तक कि माँ मेहनत ना करे। क्या वाकया बयान करना पड़ेगा? जनाब हाजरा जनाब इस्माइल को गोद में लिए हुए हैं, नबी है ये, नबी है और नबी प्यासा, नबी भी है नबी ज्यादा भी है, बच्चा प्यासा, और माँ एक मरतबा बच्चे को जमीन पर रख के तलाश करती है सफा और मरवा के दरमियान पानी, कभी उधर जाती है कभी इधर जाती है, कभी सफा पे कभी मरवा पे, कभी चारों तरफ चीखती है चिल्लाती है, अरे कोई है जो मेरे बच्चों को पानी पिला दे? और बच्चा एड़ियां रगड़ रहा है। जब माँ थक के बैठ गई, एक मरतबा कुदरत ने जहां इस्माइल के पैरों की एड़ियां थी वहां एक चश्मा जारी कर दिया। मैं कहूँ पालने वाले इतनी लेट कर दी, माँ परेशान हो गई, हाजरा थक गई, तेरा नबी ज्यादा प्यास की वजह से मौत के नजदीक पहुंच गया, ये पहले चश्मा जारी क्यों ना हुआ, बाद को पानी क्यों आया? आवाज आई, अगर बगैर मेहनत किए पानी दे देता तो कौम गुमराह हो जाती। आज उसूल समझ लो कि जब नबी को बगैर मेहनत के पानी नहीं देता तो नबी की कौम को बगैर मेहनत के रोटी भी नहीं दूंगा। तो मेहनत करोगे तो पाओगे, मशक्कत करोगे तो रोटी पाओगे। इसलिए कि रहमान फिद दुनिया, मैं रहमान हूं इस दुनिया के अंदर सबको दूंगा, वर रहीम फिल आखरा। हाँ, अब रही ईमान की बात, अब रही अमल की बात,
अब रही तुम्हारे तकवे और तहारत की बात, अब रही रिसालत की तकमीली के बाद, अब रही इमामत को तस्लीम करने के बाद, तो आखरत की जो नेमतें हैं वो बस मोमिन के लिए हैं। सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो ये इलाही पॉलिसी इस दुनिया के कि अपने बंदों से मोहब्बत, जब अपने बंदों से मोहब्बत तो इस बंदे की भी पॉलिसी होनी चाहिए कि मखलूक खुदा से मोहब्बत, इसलिए कि मोमिन इस दुनिया में मोहब्बत के लिए पैदा हुआ है, नफरत के लिए नहीं। तो अब आप ये देखना चाहिए कि जिसके नक्शे कदम पर चले हैं, जिनको इमाम माना है, जिसको रसूल समझ कर जिसका कलमा पड़ा है, उसकी ज़िंदगी क्या थी। अगर दुनिया ने हुजूर अकरम के जिस्म पर पत्थर मारे हैं तो सरकार दो आलम सर से लेकर पैर तक जख्मों में चूर जमीन पर गिर गए, दोस्त चारों तरफ से इकट्ठे हो गए, नबी के हाथों में खून है, सर से खून टपक रहा है, नबी ने हाथ उठाए, दोस्तों ने कहा अल्लाह के रसूल बद्दुआ कीजिए ताकि ये जालिम कौम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। नबी के लब हिले हैं, होठों में हरकत पैदा हुई है, सहाबा कराम ने समझा हुजूर बद्दुआ देंगे, एक मरतबा का पालने वाले मेरी नादान कौम की हिदायत करना ये नहीं जानते कि मैं कौन हूँ। होया फ़र्क मालूम हो गया, उम्मत के जुल्म से तंग आकर अगर बद्दुआ करे तो वह मूसा है, जुल्म से तंग आकर दुआ करें तो मोहम्मद अरबी है। तो अब जाहिर है बोले मोहम्मद वाले मोहम्मद, तो जाहिर है कि जो उसकी पॉलिसी पे चल रहा हो, जिसकी जिंदगी में कहीं बद्दुआ का सवाल ना हो, वो रसूल अकरम जिसने कौम का जुल्म सितम सहा मगर कभी कौम के लिए बद्दुआ न की, तो नक्शे कदम पर चलने वाली इमामत भी उसी मंजिल पर होगी कि जिन्होंने वो जुल्म किए हैं दुनिया ने और जुल्म के बदलों ने वो करम किया है। अल्लाह की कसम, आपका पहला इमाम बच्चे भी मेरे जानते हैं, मगर आज मैं तकरीर बच्चों ही के लिए कर रहा हूँ ताकि मेरे बच्चे ये समझ लें, और मैं हर तकरीर में हर साल में ये कहता चला आया हूँ, एक प्रॉब्लम है हमारे साथ, हम इंग्लिश में तकरीर नहीं कर पाते, आपके बच्चे हमारी उर्दू की तकरीर समझ नहीं पाते, बड़ी मुश्किल है, या तो वो मौलवी पैदा कीजिए जो अंग्रेज़ी में आपकी ज़रूरतें पूरी करें, या फिर अपने बच्चों को इतना आगे बढ़ाइए कि वह हमारी तकरीर समझ सके, मगर दोनों में वक्त लगेगा। आसान सा तरीका ये है कि मेरी तकरीर आप सुने, उसे समझें, जहन में याद रखें, अब जो घर में जाएं, आप बस में जाएं या ट्यूब में जाएं, गाड़ी में जाएं या टैक्सी में जाएं, इस पीरियड में अपने बच्चे को अपनी ज़बान में ट्रांसलेशन करते चले जाएं, तो इस तरह का वक्त भी कम मिलेगा और आपका बच्चा वो सब कुछ समझ लेगा जो मैं इस वक्त कह रहा हूँ। तो ये ज़रूरतें बाकी रहेंगी। मैं कह रहा हूँ कि ये जो इदारा आपने अपने मशक्क़त की कमाई से बनाया है, इसके मकसद को फरामोश न कीजिए, मकसद को फरामोश न कीजिएगा, वरना याद रखिए मैं हमेशा कह सका हूँ, एक वो कौम थी जिसने ये चर्च बनाया था, उसकी औलाद ने ये चर्च बेच दिया, एक आप इसे अज़ा खाना बना रहे हैं, खुदा ना खास्ता आपकी औलाद कहीं बेच ना खाए। तो यहाँ की कौम की हालत को देखकर अपनी हालत को सुधारिएगा कि ऐसी औलाद मत पैदा कीजिएगा जो इमाम बाड़े बेच खाए, ऐसी औलाद को तरबियत मत दीजिएगा कि जो मस्जिदें बेच ले और इनमें ताला डाल के ये सोच ले इतना बड़ा हाल है तो क्यों ना क्लब बनाए। तो लिहाजा उसके लिए ज़रूरत है कि नाम हुसैन पर जमा होने वाली ये कौम कम से कम इतना एहसास करे कि एक साल में ये चंद दिन जो हुसैन के सदक़े में मिल जाते हैं, अपने बच्चों को वो बुनियादी तालीम दे दे कि फिर दुनिया का कोई भी मसमूम झोंका इनकी अकीदे की बुनियाद को लहरा ना सके। इसलिए वो अलग की बात है। तो अरबाब करम में सिर्फ इसलिए बच्चों को बता रहा हूं कि जिन इमामों का दामन हमने थामा है वो दोस्तों दो दुश्मनों के साथ कितने मोहब्बत से मिलते थे, इसलिए कि आज मुसलमान इस कदर धुंधले तरीके से पेश किया जा रहा है यूरोपियन प्रेस के जरिए कि हमारा बच्चों का जहन उलझ के रह गया है कि इस्लाम है क्या। हालांकि सियासत अलग होती है, इस्लाम अलग चीज़ है।
इस्लाम अलग है। बहुत से आदमी ईरान को इस्लाम समझ लेते हैं, अरब को इस्लाम समझ लेते हैं। इस्लाम नाम है कुरान का, इस्लाम नाम है रसूल इस्लाम का, इस्लाम नाम है मासूमों का। इसके अलावा जितना भी है वो सब इताअत करने वाले हैं, उनसे गलतियों के इम्कान हैं, उनकी लफ्जिशें हैं। हम किसी मुज्तहिद का कलमा नहीं पढ़ते। एक मुज्तहिद गलत चले तो दूसरा मौजूद है, एक आलम बहके तो दूसरा मौजूद है, मगर ना खुदा बहकता है, ना रसूल बहकता है, ना इमाम बहकता है। तो हमारे सामने जो मिसालें हैं अपने मासूमों की हैं। चैलेंज जो है हम मासूम को पेश करते हैं, किसी आलिम दीन को पेश नहीं करते, इसलिए कि हम सब गुनहगार हैं। जो जितना राह वफा में बढ़ता चला जाए वो उसका अपना कारनामा है। हमारी निगाहों के सामने सिर्फ वो सबक है जो दुनिया ने पूरी ताकत के साथ जोर लगा के देख लिया, मगर किरदार के अंदर कहीं शिगाफ पैदा नहीं हुआ। यह मत देखो कि दोस्तों ने मासूम के साथ क्या लिखा, यह मत देखो कि चाहने वालों ने मासूमों को क्या कहा, यह मत देखो कि जानिसारों ने अहले बैत की शान में कैसे कसीदे कहे, यह देखो कि दुश्मन ने क्या कहा अहले बैत की शान। मरवान का नाम सुना है, यह वो था कि जिसने बरसों रसूल को सताया है, यह वो मरवान था कि जिसके बाप ने रसूल को सताया है, यह वो मरवान था कि जिस पर रसूल इस्लाम ने बद्दुआ की है, लानत पड़ी है, इसको मदीने से बाहर निकाल दिया था। यही मरवान था कि जिसने अली की शहादत में साजिशें की, यही मरवान था जिसने जंग जमल में शरीक हुआ, यही मरवान था कि जो सिफीन में मौला को लेके पहुंचा, और यही मरवान था कि जिसने इमाम हसन को जहर दिलवाया, शरीक था उस साजिश में। तो जब इमाम हसन की शहादत हो गई तो दुनिया ने देखा कि मरवान रोता हुआ चला जा रहा है। इमाम हुसैन ने बुलवाया कि मरवान तो जानता है कि जब तक कि मेरा माँ जाया हसन जिंदा था तो सताता रहा, और आज जब वो शहीद हो गए तो रो रहा है। जुमला मुलाजा फरमाइए। मरवान कहता है फर्जंद रसूल, मैं इमाम हसन को सताता था, मगर उसको सताता था जिसका जिगर आसमानों से ज्यादा बुलंद था, जिसका सब्र समंदर से ज्यादा गहरा था। आज उसी को शहीद करके रो रहा हूं कि ऐसा मासूम इस दुनिया में कोई नजर नहीं आता। मरवान एक मर्तबा कसीदा पढ़ रहा है, कसीदा पढ़ रहा है, किसी ने कहा कसीदा पढ़ो कुरैशियों का, तो कुरैश के एक एक लीडर की तारीफ कर रहा है, कुरैश के एक एक सरदार की तारीफ कर रहा है, कुरैश के एक एक शायर की मदा कर रहा है, ऑरेटरों की तारीफ हो रही है, पोइट की तारीफ हो रही है, कुरैश के सोल्जर्स की तारीफ हो रही है। एक मर्तबा किसी ने कहा मरवान तो कुरैश के बड़े बड़े लीडरों का नाम ले रहा है, इमाम हसन का नाम नहीं लेता। कहा नादान हुआ है, तुम नादान हो जो ये तुमने जुमला कहा, मैं कुरैश की शायरों की तारीफ कर रहा हूं शायरों को मिलाकर, कुरैश के बहादुरों की तारीफ कर रहा हूं अरब के सूरमाओं से मिलाकर, कुरैश के सूरमाओं की तारीफ कर रहा हूं दूसरे बहादुरों को मिलाकर। जब हसन की तारीफ करूंगा तो कुरैश के लीडरों से कंपेरिजन नहीं होगा, अंबिया से मुकाबला होगा, आदम से मुकाबला होगा, नूह से मुकाबला करेंगे, इब्राहिम से मुकाबला करेंगे। तो दोस्तों ने क्या कहा मत सुनो, दुश्मनों ने क्या कहा ये देखो। इब्ने मुल्जिम है, सर पे जरबत लगाई है, मौला को परेशान किया है, सामने आया है, बाजू बंधे हुए हैं। इमाम कहते हैं इब्ने मुल्जिम तेरे चेहरे पर ये उदासी कैसी, रंग तेरा जर्द क्यों? हसन से पूछा, हसन क्या तुमने इसे परेशान किया है, क्या तुमने इसे डराया है, ये खौफ ज़दा क्यों है, ये मेरा कातिल खौफ ज़दा क्यों है, क्या किसी ने डराया है इसे? तो एक मर्तबा वो खुद कहता है नहीं मौला, मुझे किसी ने परेशान नहीं किया, मुझे किसी ने नहीं डराया, मुझे किसी ने देख नहीं किया। तो इब्ने मुल्जिम के बाजू उस रस्सी से बंधे हुए थे, रस्सी भी नहीं थी। आपने कहा होगा अरब सर पे जो एक चीज़ बांधते हैं, उससे इब्ने मुल्जिम के बाजू बांध लिए थे, भाग रहा था। मुझे किसी ने नहीं सताया, तो मौला कहते हैं तो फिर ये तुम्हारे बाजू बंधे हुए क्यों हैं? दोस्तों ने बाजू खोल दिए, अंदाजा लगाइए, कातिल सामने है, मौला का कातिल, और उस वक्त कत्ल किया है कि जब मौला एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार कर रहे हैं अमीर माविया पे हमला करने के लिए, सारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं, और माविया ने इब्ने मुल्जिम को इस रूप में भेजा है
क्यों तुम जाके मौला को कत्ल कर दो ताकि मेरे ऊपर हमला ना हो सके। पूरी प्लानिंग खत्म कर दी इब्न मुलजिम ने, और मौला ने देखा कि उसके बाजू बंधे हुए हैं, तो आपने फरमाया इस्लाम में किसी मुसलमान को कैदी नहीं बनाया जा सकता। आपने अंदाजा लगाया इससे बढ़कर दुनिया में इंसाफ व अदालत की मिसालें कहां से मिलेंगी। इस्लाम में किसी मुसलमान को आजाद को कैदी नहीं बनाया जा सकता, इसके बाजू खोल दो। दुश्मन के बाजू खुल गए। अब मौला पूछते हैं इब्न मुलजिम, क्या मैं तेरा अच्छा इमाम न था? क्या मैं तेरा अच्छा इमाम न था? इब्न मुलजिम रोने लगा, कहा मौला जो बदनसीब खुद दोजख में जाना चाहे उसे कोई नहीं बचा सकता। जुमले के मानी आप समझे, मौला आपको शहीद करके मैं दोजख में जा रहा हूं, दुनिया फैसला बाद में करेगी, इंसान के जमीर ने पहले फैसला कर दिया कि मौला को कत्ल करने वाला दोजख के अलावा अपना ठिकाना नहीं पाता। और कितनी हसीन तारीफ की है इश्रे, मौला कहते हैं क्या मैं तेरा अच्छा इमाम न था? तो इस कदर फ्रीडम कौन देगा? कोई भी अगर गलती ये पाता तो कह सकता था मौला आपने फला गलती की थी जिसकी बिना पर मैंने आपको कत्ल किया है। बस इस्मत का सबसे बड़ा सबूत यही है कि जालिम कत्ल करता है मगर कत्ल की रीज़न नहीं बताता, जुल्म करता है जुल्म का सबब नहीं बताता, सताता है मगर ये झूठ भी नहीं कह सकता कि आपने कौन सी बुराई की थी जिसके नतीजे में मैंने ये बुराई की है। हालांकि मुजरिम एक गलती करने के बाद दसों जुर्म करता है, अपने जुर्म को छुपाने के लिए तावीले करता है, तफसीर बयान करता है, तशरी करता है, हमने इन पर यूं अटैक किया है कि ये हमारे मुल्क पर हमला करने वाले थे। आपने देखा दुनिया जुल्म करके बचना चाहती है और अहले बैत को सताकर सताने वाले खुद अपने जुर्म का इकरार करते थे कि हाँ हम दोस्ती हैं और तुम्हारे दामन पर कोई बदनुमा धब्बे नहीं है। ये था अहले बैत का कारनामा। यही मरवान, यही मरवान भागा हुआ है, परेशान है, दुनिया इसे कत्ल करने के लिए तलाश कर रही है, तमाम आदमी उमट के आ गए हैं मरवान के जस्तजु में के मरवान को हम कत्ल करेंगे। मरतबा ये गुजरा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सामने, इमाम ने इसे पना दी, इसे घर में अपने छुपाया, इसके बच्चों को अपने बच्चों में मिला दिया, इनके घर की औरतों को, ताकि कोई इनकी घर की औरतों को मुसलमान सता न सके। वाक़यात करबला के बाद मदीने में इनकलाब जो आया है, तो आपने अंदाज़ा लगाया ये अहले बैत का करैक्टर, ये इनका किरदार, ये दुश्मनों के साथ इतने शफीक क्यों? इसलिए कि मेरे जद की उम्मत है ये, हमारे नाना की उम्मत है ये, तो लिहाजा हम इनसे मोहब्बत करेंगे। जब नबी मोहब्बत करते हैं, जब खुदा मखलूक से मोहब्बत करता है, ये अहले बैत का किरदार। और बस अरबार बेजा एक जुमला कहूँगा कि ये करबला वालों का लुटा हुआ काफिला शाम के दरबार में जब पहुँचने वाला है, तो एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने शिम्र लहीं से कहा, शिम्र तू जानता है कि कूफे के बाजार में, कूफे के दरबार में हम चले गए इसलिए कि हम जानते थे कि सब मुसलमान हैं, मगर ये शाम का दरबार है जिसमें रोमन एम्पायर के ईसाई एम्बेसडर बैठे हुए हैं, गैर मुल्क के रहने वाले, गैर मजहब के मानने वाले, हम तुम्हारे नबी की बेटियां हैं, हमें नंगे सर न ले जा, हमें नंगे सर न ले जा। शिम्र ने कहा ज़ैनब मजबूर हूँ, हाकिम का हुक्म यही है कि मैं इसी हालत में ले के जाऊँ। ज़ैनब कहती हैं देख हम लावारिस हैं, देख हमारे साथ बेवाएं हैं, यतीम बच्चियां हमारे साथ हैं, तुम्हारे यजीद के दरबार में गैर मुस्लिमों का मजमा है, तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है, तुम मुसलमान कहते हो खुद को, नबी की बेटियों को बेपर्दा न ले जाना। शिम्र ने कहा नहीं, यजीद का हुक्म ये है कि मैं इसी हालत में ले के जाऊँ। एक मरतबा ज़ैनब को जलाल आ गया,
तो तू ये समझता है कि ज़ैनब मजबूर है। याद रख, हम मजलूम हैं, मजबूर नहीं हैं, अब्बास नहीं हैं। तो क्या समझता है हमारे इख्तियारात ख़त्म हो गए? हुसैन सर पर नहीं है तो क्या ये समझता है हमारा अब कोई सरपरस नहीं? ये कह के जनाब ज़ैनब ने अपनी बेटियों को बुलाया, सकीना, रुकैया, आओ मेरे नज़दीक आ जाओ। तमाम बीवियों को बुलाया, ए उम्मे लैला, ए रबाब, आओ तुम सब चारों तरफ मेरे इकट्ठे हो जाओ, मैं सर के बाल खोल के बद्दुआ करती हूँ, तुम आमीन कह देना। सारी बेटियाँ ज़ैनब की चारों तरफ इकट्ठी हो गई, नन्नी सी सकीना आ गई, रुकैया आ गई, सब फिजा आ गई। जब सब आ गई, एक मरतबा ज़ैनब ने हाथ उठाए थे जो सामने मौला का कटा हुआ सर नोक नेजा पर बहते हुए आंसू, एक मरतबा ज़ैनब ने हाथ नीचे डाले, भैया रोते क्यों हो? कहा ज़ैनब सब्र करना, ज़ैनब बद्दुआ ना देना, बद्दुआ ना देना, ये मेरे इज्जत की उम्मत है, ये तुमको इसी हालत में ले जाना चाहते हैं, इनको ले जाने देना। अंदाजा लगाया जो शहीद होकर उम्मत का इतना चाहने वाला हो हुसैन, बुजरा एक मुसीबत का तस्करा करूँगा। मतलब रात है, सहरा है, जंगल है, बियाबान है, अरब का रेगिस्तान हद नज़र तक फैला हुआ है, दूर दूर तक कोई दरख्त नज़र नहीं आता। चांदनी रात है, एक घोड़े सवार बढ़ रहा है, प्यास की वजह से घोड़े की जबान निकली हुई है, एक प्यासा घोड़े पे बैठा हुआ है। घोड़ा आगे बढ़ा, प्यास की वजह से घोड़ा गिरा, मर गया। जो घोड़ा सवार है वो बेहोश हुआ, आँख खुली तो क्या देखता है, उसका सर किसी के जानू पर रखा हुआ है, कोई पानी छिड़क छिड़क कर उसे होश में ला रहा है। इसने आंखें खोली, रात का वक्त था, पहचानने की कोशिश कर रहा है, जो पानी छिड़क रहा है वो कहता जाता है, देख पानी पी ले, सुकून से पानी पी ले, यहाँ कोई तेरा दुश्मन मौजूद नहीं है, इत्मीनान से खाना खा ले, यहाँ कोई सताने वाला नहीं है। इसने आंखें खोल के माहौल देखा, कोई न था, सिर्फ एक शख्स है जिसकी कमर झुकी हुई, सियाह लिबास पहने हुए, सर पे सियाह मामा है, आंखें मालूम होता है जैसे बरसों रोने की आदि रही हो, पेशानी पे सजदे का निशान। एक मर्तबा इस शख्स ने पूछा, करम करने वाले, तूने मुझ पर उस वक्त रहम किया जबकि मेरी ज़िंदगी ख़तरे में थी, मैं यजीद का जर्नल हूँ, अपने लश्कर से भटक चुका हूँ, रास्ता मुझे नहीं मिलता, मैं प्यासा था, घोड़ा मेरा प्यास की वजह से मर गया, मैं भी प्यास से मर जाता अगर आप मुझे पानी न पिलाते, आपका एहसान है। कौन है आप? मैंने आपको पहचाना नहीं कि आपने मेरे ऊपर करम किया। एक मर्तबा पानी पिलाने वाले ने कहा, तू हमें नहीं पहचानता मगर हम तुझे अच्छी तरह जानते हैं। ये शख्स चौंका, आप मुझे पहचानते हैं? और ताज्जुब की बात है कि मैं आपको न पहचान सका। बस जब ये जुमले तमाम हुए तो एक मर्तबा कहा कि शायद जगह के बदलने से तू हमें नहीं पहचानता, अच्छा ज़रा पहचानने की कोशिश कर कि अगर इन हाथों में हथकड़ियाँ पड़ी हुई हों, पैरों में बेड़ियाँ हों, गले में तौक हो, हाथ में मिहार नाका हो, नाके पे मेरी फुफियों के खुले हुए सर हो, कूफे का बाजार हो, तो अब तो पहचाना तूने। अरे मैं तुझे जानता हूँ, तू हसीन बिन नमीर है, मेरे अली अकबर का कातिल तू ही है, तूने ही मेरे भाई के सीने में नेजा लगाया था, तूने ही उम्मे लैला की गोद उजाड़ी थी, तूने ही मेरे बाप की कमर तोड़ी थी। एक मर्तबा जब हसीन बिन नमीर ने ये जुमले सुने तो एक मर्तबा कहने लगा, फर्जंदे इमाम, ए फर्जंदे हुसैन, अरे हमने तुम्हारे साथ इतनी ज्यादती की और आपने हमारे ऊपर इतना करम किया। अजीब जुमला कहते हैं हसीन, कल हम तुम्हारे मेहमान थे, आज तू मेरा मेहमान है, हम अपने मेहमान को प्यासा किस तरह देखें। बस एक मरतबा हसीन बिन नमीर ने कहा, फर्जंदे हुसैन, यजीद मर चुका है, यजीद का पूरा लश्कर मेरे साथ है, मौला हाथ
बढ़ाइए, मैं आपके हाथों पर बैत करता हूँ, मैं खिलाफत आपके हवाले करता हूँ। इमाम ने हाथ अपना कब्जे में किया, हसीन तेरा रास्ता इधर है, इधर चला जा। अरे कल तुम बैत लेने के लिए नबी का घर उजाड़ रहे थे, आज मेरी बैत करने के लिए तैयार हो। अरबाब करम पहचाना, ये है वो आपके मासूम जिन्होंने दुश्मन के साथ मोहब्बत का सलूक करके दुनिया वालों को बता दिया। इस्लाम की तालीम दुश्मनी के तसव्वुर से कितनी बुलंद है। बस वो आले रसूल जिन्होंने दुश्मनों का बुरा न चाहा, आज वो करबला में अकेले हैं। वो आज करबला में इस तरह है कि कोई मुनस व मददगार नहीं। हुसैन के 72 साथी पूरी दुनिया में आले रसूल को 72 चाहने वाले मिले, और इन 72 में भी कितने, कोई 70 बरस का बूढ़ा है, कोई 6 महीने का बच्चा है, अंदाज़ा लगाइए। और इसमें कुछ ग़ुलाम हैं, कुछ आका हैं, कुछ आज़ाद हैं। जब क़िताल गर्म हुआ, मैदान कारज़ार भड़का, तो एक मर्तबा ग़ुलाम जॉन स्लेव नेग्रो स्लेव आगे आके बढ़ा, हाथों को जोड़े खड़ा है, फर्जंद रसूल ग़ुलाम मरने के लिए हाजिर है। मौला ने सर से लेकर पैर तक देखा, जॉन तू मेरे चचा की यादगार है। अजीब जुमला कह दिया मौला ने, ए जॉन तू मेरे चचा की यादगार है। मैं सोचने लगा कौन चचा, पता चला हुसैन के दरवाज़े का ग़ुलाम हज़रत अबू ज़र गफ़ारी। ये अबू ज़र गफ़ारी का ग़ुलाम था, अबू ज़र ने वक्त रुख्सत मौला के हवाले किया था। जो ग़ुलाम का ग़ुलाम हो, मौला कहते हैं तू मेरी चचा की यादगार है। ज़रा अंदाज़ा लगाइए है इस ख़ानदान ने ग़ुलामों को कहाँ रखा कि एक ग़ुलाम को हुसैन जैसा इमाम चचा कह के पुकार रहा है। जॉन ने जब ये जुमला सुना कि तुम मेरे चचा की यादगार है, तो एक मर्तबा कहता है मौला आप समझा कि आप मुझे मैदान जंग में क्यों नहीं भेजना चाहते। मौला इसलिए कि आप ये पसंद नहीं करेंगे कि आपके पाक खून में मेरा सियाह खून शामिल हो जाए। मैं नेग्रो स्लेव हूँ ना, ग़ुलाम हूँ, अफ्रीका का ग़ुलाम। मैं इस काबिल नहीं हूँ कि मेरा खून अहले बैत के मुकद्दस खून में शामिल हो जाए। बस ये सुनना था। इमाम आगे बढ़े, जॉन को सीने से लगाया, नहीं मेरे बेटे मैंने तुझे कभी ग़ुलाम नहीं समझा। जॉन तुम मरना चाहते हो, शहादत का जाम पीना चाहते हो, जाओ जॉन खुदा हाफिज। हुसैन ने जॉन को नहीं बिठाया, बाप ने बेटे को सवार किया। अब जॉन चला मख्तल में जंग की, जख्मों से चूर हुआ। एक मर्तबा जॉन चकरा के जमीन पे गिरा है, आवाज दी मौला मौला मेरी खबर लीजिए। हुसैन चले, दौड़ते हुए चले जैसे बूढ़ा बाप जवान बेटे के जनाजे पे जा रहा हो। हुसैन जब जनाजे पे पहुंच गए जॉन के, तो तमाम जिस्म जख्मों से चूर था, आंखों में तीर पे वस्त थे। मौला जमीन पे बैठ गए, जॉन का सर अपने जानू पर रखा, सर पे हाथ फेरते जाते हैं, जॉन जॉन आके खोलो। जॉन ने कुछ और समझा, हाथों को जोड़ के कहा अभी मेरा सर ना काटना, मेरा मौला अभी नहीं आया, मुझे इतनी मोहलत दे दे कि मेरा मौला मुझे देख ले, फिर मेरी गर्दन काट देना। मौला ने आवाज दी जॉन अरे कैसी बातें कर रहे हो, जरा देखो कि तुम्हारा इमाम तुम्हारे पास आया है। अब जॉन ने समझा कि मेरा इमाम आ गया, मगर अब महसूस किया कि मेरा सर इमाम के जानू पर रखा हुआ है। एक मर्तबा सर उठा के जमीन पर रख लिया, ए जॉन जमीन पर सर मत रखो। एक जाजिब जुमला कहा मौला गुलामों के सर आका के जानू पर नहीं रखे जाते, और मौला जरा मुझसे दूर रहिए, मैं नेग्रो स्लेव हूं, मेरे मुंह से बदबू आती है, आप मेरे नजदीक ना आए। मौला ने एक मर्तबा जॉन को उठाया, सीने से लगाया, जॉन के होठों पर अपने होठ रख दिए। मेरे बेटे ए जॉन तुम कहते हो तुम्हारे मुंह से बदबू आती है, तुम्हारे मुंह से बुए शहादत आती है, ए जॉन तुम्हारे मुंह से जन्नत के फूलों की बू आती है। जॉन ने सुना, आखिरी हिचकी ली, मौला को सलाम किया। इमाम ने सर से
تعالی ان للہ و انا الیہ راجعون ولعنت اللہ علی الظالمین علی یوم الدین اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الحیاء منهم والموات تعب بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير.